नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सत्यम। और आप ये देखिए, ये दूर दूर तक जहाँ तक आपको पानी दिख रहा है, ये सब पानी से भरे खेत हैं। ये डूबे हुए हैं, लगभग 200-250-300 बीघे ज़मीन होंगे और ये पूरे डूब गए हैं। ये सबसे उर्वरक जगह है। ये रोहतास ज़िला का एक जगह है। यहाँ धान का कटोरा कहा जाता है। अगर ये 300 बीघे अगर नहीं डूबे होते तो यहाँ बहुत सारे धान होते, बहुत सारी चावलें होती, कितने लोगों के पेट भरती। ये देखिए, ये जो सड़क, ये मेड़ है, पहले मेड़ थी, ये सड़क बन गई है। लगभग 5 साल पहले ये बनी है सड़क। और इसके कारण, इससे भी ज़्यादा मुख्य कारण है इस पुल। ये जो आप ये पानी निकलने वाला जो पुल है, इसको देखिए, इससे पानी कितनी निकल रही है। आप देखिए इधर, ये देखिए, इंजीनियर ने देखिए क्या किया है, पुल को ही ऊंचा बना दिया है और पानी के सारे इधर रह रहे हैं। ये देखिए, कुछ भी पानी नहीं निकल रहा है, एकदम थोड़े थोड़े पानी निकल रहे हैं। यही पुल अगर नीचे होता तो सारे पानी इधर से निकल जाते और सब इधर चले जाते, इधर चले जाते पानी। पहले यही होता था, लेकिन कुछ सालों पहले जब ये जो मेड़ बनी है, सड़क वाली मेड़, उसमें ये जो पुल बनाए हैं, 2-3 पुल, ये सारे इंजीनियर्स ने कम से कम 5 फीट 6 फीट इससे ऊंचा कर दिया है। इसके कारण लगभग 200-250 बीघे ये जो ज़मीन है, जो उर्वरक ज़मीन है, जिसमें कितने ही धान होते, कितने ही टन धान होते, चावल होती, कितने लोगों के पेट भरता। लगभग 300 बीघे ज़मीन जो आप देख रहे हैं, यहाँ से दूर दूर तक लगभग ज़मीन ये सब डूब गया है। इसके लिए प्रशासन से ये दिखाने का प्रयास है, बताने का प्रयास है कि इसके लिए कुछ व्यवस्था कराया जाए और इस पुल को काटा जाए। इस पुल को कम से कम 4 फीट 5 फीट 3 फीट से नीचे किया जाए, जिससे कि पानी आसानी से निकल जाए। देखिए, आप ध्यान से देखिए तो पानी एकदम, वहाँ रुकावट है, थोड़ी थोड़ी पानी आ रही है। देखिए इधर पानी, कुछ भी पानी नहीं आ रहा है और इधर खेत डूबे हुए हैं। मैं आपको फिर से दिखाना चाहूँगा। ये रोहतास ज़िले में पड़ता है, रोहतास के ज़िले के काराकाट प्रखंड में, काराकाट प्रखंड के एक गुड़ारी जगह है, वहीं का ये सब स्थान है। ये देख सकते हैं आप, पूरे के पूरे ये खेत जो है डूबे हुए हैं, लगभग 250-300 बीघे। यहाँ के पूरे ग्रामीण परेशान हैं। और जो इंजीनियर है, ये देखिए इसने क्या कर दिया है, आपको मैंने दिखाया है। ये देखिए कितने थोड़े थोड़े पानी जा रहे हैं, एकदम थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही है। ये इसे 2-3 पुल बनाए गए हैं और ऊंचे ऊंचे बना दिए गए हैं। ये पहले एक छोटी मेड़ थी, लेकिन इसे सड़क का रूप थोड़ा दे दिया गया। ऊंचा जब हो गया तो इसे सड़क का रूप दे दिया गया। ये भी ठीक है, संचालन के लिए ये गांव और इस गांव के बीच जुड़ाव के लिए किया गया था। इधर के लोग परेशान थे, तो ये भी अच्छी बात है।